بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم فیصل مشتاق صاحب، فاؤنڈر اور چیئرمین روٹس اسکول سسٹم، کرنل مشتاق صاحب، محترمہ ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان صاحبہ، اور انہوں نے خاص طور سے مجھے یہ کہا ہے کہ فیصل صاحب ذکر کر رہے تھے کہ جب وہ بیجنگ تشریف لائے تھے تو میں نے انہیں ایک مشورہ دیا تھا، لیکن قائدانہ صلاحیتیں تو ان کی تھی، انہوں نے اس کے اوپر عمل کیا اور اس طریقے سے پاکستان اور چین کے تعلقات ایک بہت بلند مقام پہ لے گئے. لیکن فردوس عاشق، تالی بجا لیجیے، فردوس عاشق ایوان صاحبہ بھی ایک وفد کی قیادت میں وہاں تشریف لے گئی تھی اور مجھے میزبانی کا شرف حاصل ہوا تھا، اور آج کل وہ پاکستان کا چہرہ بنی ہوئی ہیں. لہذا ہر آدمی، میرا خیال ہے سب سے زیادہ اپنے گھر والوں سے بھی زیادہ، فردوس عاشق ایوان صاحبہ کو دیکھتا ہے. اور معزز مہمان ہیں فارمر ایئر چیف مارشل سہیل امان صاحب، میجر جنرل رضا محمد، انسپیکٹر جنرل آف پولیس محمد عامر ذوالفقار خان، اور اس کے بعد گوہر زاہد صاحب، مشال حسین ملک صاحبہ ہیں، سیبی ہے، میں اس کا ہمیشہ ہر مرتبہ ذکر کرتا ہوں، اور انا فیصل، دا وومن بہائنڈ فیصلز سکسیسز. تالی زور سے بجائیے، فائدہ ہوگا. جی ہاں، میں بھول گیا، اور اس میں پیر نقیب الرحمان صاحب جو خصوص تشریف لائے ہیں، اس سے محفل کی برکت میں اضافہ ہوا ہے. تو خواتین و حضرات، السلام علیکم، اور تمام بچوں سے یہ کہوں گا کہ مجھے 15 منٹ دیے گئے ہیں، اس میں سرگوشیاں ختم کر دیں، اور جیسے کہ فیصل مشتاق صاحب نے کہا ہے، پوری توجہ سے میری بات سنیں. فیصل صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ عظیم رہنما ہیں، آپ عظیم قائد ہیں، آپ نے شعبہ تعلیم میں ایک انقلاب برپا کیا ہے. آپ نے نہ صرف یہاں اعلیٰ اور معیاری تعلیم دی ہے، بلکہ یہاں کے بچوں کو اور یہاں کے اساتذہ کو دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹیوں سے جوڑ دیا ہے، اور اس طریقے سے آپ پاکستان میں تعلیمی انقلاب لا رہے ہیں. ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے صرف اپنی توجہ پاکستان تک محدود نہیں رکھی، آزاد کشمیر میں بھی آپ کے ادارے موجود ہیں. آزاد کشمیر کی طرف سے بہت بہت شکریہ. دوسرا شکریہ جو میں آپ کو ادا کرنا چاہتا ہوں وہ جموں و کشمیر کے لوگوں کی طرف سے ہے، آزاد کشمیر کے لوگوں کی طرف سے اور مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی طرف سے. آزاد کشمیر جو آزاد ہے، جس کا ترانہ یہاں پڑھا گیا اور با آواز بلند سنایا گیا اور اس کا جھنڈا یہاں لہرایا گیا، اور پھر آپ نے اہتمام کیا اس اجلاس کا جس میں مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہم سب نے مل کر اظہار یکجہتی کیا. لیکن جو فقرہ میرے دل میں چھپ گیا ہے، جو ایک گیت کا حصہ تھا، وہ یہ ہے کہ ہاں میں کشمیر ہوں، سب کہیے ہاں میں کشمیر ہوں. جب آپ کہیں گے کہ ہاں میں کشمیر ہوں، ہر طالب علم، ہر استاد، ہر سیاستدان، ہر بزنس مین، تو ہندوستان کو بہت واضح پیغام جائے گا کہ پوری کی پوری پاکستانی قوم، آزاد کشمیر کے لوگ، دنیا بھر میں آباد پاکستانی اور کشمیری ہندوستان کے ان اقدامات کی مخالفت کرتے ہیں اور کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں. میں آپ کے اس پلیٹ فارم سے ہندوستان کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، ان کے انتہا پسند لیڈروں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، نریندر مودی کو، امت شاہ کو، راجناتھ سنگھ کو، اور راشٹریہ سوائم سیوک سنگھ کے نیتاؤں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ تم سمجھتے ہو
कि इस तरीके से दंदनाते हुए कश्मीर के ऊपर हमला करोगे और उसके बाद लोगों को उनको घरों में महसूर कर दोगे और आज उस हिसार का उस मुहासरे का 40वां दिन है और उनको खुराक से और पानी से महरूम करोगे और उनसे अदवियात छीन लोगे और उनकी गलियों और कूचाओं बाजार को सुनसान कर दोगे और खुद हिंदुस्तान की बहादुर फौजी एक नहीं कई हथियार अपने जिस्म पर लाद के इन खाली सड़कों का पहरा दे रहे हैं। और उसके बाद यह है कि उन्होंने हजारों लोग गिरफ्तार कर लिए हैं और उनके ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं। जब श्रीनगर में और मकबूजा कश्मीर के दूसरे शहरों में सारी की सारी जेलें भर गई तो उन्होंने इन कैदियों को शुमाली हिंदुस्तान में मुंतकिल कर दिया है और उनके ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं, बेईमाना और बदतरीन तशद्दुद कर रहे हैं। हिंदुस्तान के लोग जो सोचते हैं ये नेता, ये इंतहा पसंद, ये जंगी जनूनी, ये जारे जमातें ये सोचती हैं कि कश्मीरी उनको माफ कर दें। वो ये समझते हैं कि बिपिन रावत जो है वो बयान देगा और उससे सारी पाकिस्तानी कौम डर जाएगी और आजाद कश्मीर के लोग डर जाएंगे। तो मेरा उसको ये पैगाम ये है कि तुमने जो 9 लाख फौज मकबूजा कश्मीर में भेजी है ये तुम्हारी फौज का कब्रिस्तान बनेगा। मैं ये भी कहना चाहता हूं कि ये आजाद कश्मीर पाकिस्तान और मकबूजा कश्मीर के लोगों का अज्म है कि जब हमारा जवाबी हमला होगा और वो होने वाला है तो तुम अपनी वर्दियां और धोतियां यानी मकबूजा कश्मीर में छोड़ के वापस हिंदुस्तान की तरफ चले जाओ। मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि हम आजाद कश्मीर की बात नहीं करेंगे। दिफाए आजाद कश्मीर, आजाद कश्मीर का दिफा ये तो हमने खुद आजाद करवाया था, ये तो आजाद कश्मीर के लोगों ने आजाद करवाया था। और गिलगित बल्तिस्तान का इलाका जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने आजाद करवाया था, ये हिंदुस्तान का कैसे हो गया? हिंदुस्तान ने तो बाद में कब्जा किया, ये हमने अपना लहू दे के ये खित्ता आजाद करवाया है। और आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान की दिफाई फसील है और इस फसील को कोई शख्स जो है, कोई फौज जो है वो अबूर नहीं कर सकती। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि हम बात करेंगे अब के बाद खालिस्तान की और हरियाणा की और हम तमिलनाडु की और आसाम की बात करेंगे और नागालैंड की बात करेंगे, क्योंकि जो चिंगारी उन्होंने श्रीनगर में लगाई है इससे जो शोले भड़केंगे वो पूरे के पूरे हिंदुस्तान को तबाह और बर्बाद कर देंगे। ये भी कहूं कि हिंदुस्तान आया है उसने यलगार की मकबूजा कश्मीर के ऊपर और उसके बाद बगैर कश्मीरियों से पूछे उनके रियासत को 2 हिस्सों में तकसीम कर लिया। वो जो फर्जी रियासत थी जिसे हम नहीं मानते थे उसका झंडा छीन लिया और उसके बाद उसका आईन छीन लिया और जो उनके अपने वफादार थे फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती उनकी पीठ में खंजर घोंपा और उसके बाद उसने मकबूजा कश्मीर के लोगों को यह कहा है कि अब ये जमीन तुम्हारी जमीन नहीं रही, अब ये वतन तुम्हारा वतन नहीं है, अब ये घर तुम्हारा घर नहीं है, हिंदू आके सारे हिंदुस्तान से ये छीनेंगे। क्या मकबूजा कश्मीर के लोग, क्या आजाद कश्मीर के लोग, पाकिस्तान के लोग इस बात की इजाजत देंगे? मैं हिंदुओं को यह पैगाम देना चाहता हूं, हिंदू इंतहा पसंद जमातों को यह पैगाम देना चाहता हूं कि ये जो आग के अलाव आप भड़का रहे हो इस आग में आप खुद झुलस के राख हो जाओगे और ये जो आप आतिशबाजी तैयार कर रहे हैं
इस आतिशबाजी का जब लावा फटेगा तो हिंदुस्तान का कोई कोना महफूज नहीं रहेगा। मैं पाकिस्तान की कौम को सलाम करता हूं और आजाद कश्मीर के लोगों को। 5 अगस्त के बाद उन्होंने मिसाली इत्तेहाद का सबूत दिया है। मैं बावाज़ बलंद हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। पहली मर्तबा उन्होंने हिंदुस्तान के ऊपर माशी और तजारती पाबंदियां लगाई हैं, सलामती काउंसिल में एक इजलास मुनक्कद करवाया है, हकूक इंसानी की काउंसिल में आवाज उठाई है और हिंदुस्तान को वाजे और ठोस पैगाम दिए हैं। हुकूमत पाकिस्तान का बयानिया यह है कि ये हमारी जंग हिंदुत्व के साथ है, फस्ताइयत के साथ है, हिंदुओं के साथ नहीं है, इंतहा पसंदी के साथ जंग है। ये भी मैं बताऊं कि मैं कश्मीर के अवाम को, मकबूजा कश्मीर के अवाम को सलाम पेश करता हूं क्योंकि वो निहत्ते हैं और उनके ऊपर एक असलाह से लैस फौज हमलावर है, लेकिन बगैर असलाह के कश्मीर की बहादुर कौम ने 9 लाख फौजियों को चारों शाने चित किया हुआ है। मैं आपसे यह भी कहना चाहता हूं कि हिंदुस्तान ने एक तहजीबी जंग का आगाज किया है, जंग का आगाज उसने किया है, खात्मा हम करेंगे। मैं सिर्फ उनसे पूछना चाहता हूं कि हिंदुस्तान में ऐसी दलेरी कहां से आ गई? क्या उन्हें खालिद बिन वलीद याद नहीं है? क्या उन्हें तारिक बिन ज़ियाद याद नहीं है? क्या उन्हें याद नहीं है कि बाबर फरगना से चला था, चंद सौ लोगों के साथ दिल्ली के बाहर उसने पड़ाव लगाया और उसके बाद उसने पूरे हिंदुस्तान के ऊपर कब्जा कर लिया। जिन लोगों ने 800 साल तक हुकूमत की थी, आप उनको सफाए हस्ती से मिटाना चाहते हो, उनको हिंदुस्तान से देश निकाला देना चाहते हो, उनके कश्मीर को बर्बाद करना चाहते हो, उनके पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े करना चाहते हो। तुम में इतनी हिम्मत कहां से आ गई? तुम्हें किसी ने बहका दिया है? अजय दोवाल ने बहका दिया है। हम आपकी ये बसात लपेट कर रहेंगे। और फिर मैंने कल ही यहां इस स्टेज पे ये कहा था कि देखिए, चंगेज खान और हलाकू आए थे इस्लाम का खात्मा करने के लिए, उनकी औलादों ने इस्लाम कबूल कर लिया। और कैसे हिंदुस्तान ये समझता है कि इस्लाम के चमकते हुए सूरज के ऊपर वो कंबल और चादरें डाल देगा और इस तरीके से सूरज की तमाशत खत्म हो जाएगी, इस्लाम फलता फूलता रहेगा, मुसलमान फलते फूलते रहेंगे। दुनियावी रद्दअमल के बारे में मैं कहता हूं कि दुनिया के आलमी मीडिया ने पहली मरतबा आपका साथ दिया, खुलकर साथ दिया, हिंदुस्तान के बयानिए को मुस्तरद किया है, आपके बयानिए को कबूल किया है, उसका प्रचार किया है, उसकी नशोशात की है। शुक्रिया अदा कीजिए आलमी मीडिया का और उनके साथ अपने रिश्ते मजबूत कीजिए। मैं जब गुज़श्ता बरस यूरोपियन पार्लियामेंट में जाता था और जब मैं मसला कश्मीर का जिक्र करता था उनकी फॉरेन अफेयर्स कमेटी के अरकान के साथ, तो वो मेरे कान में सरगोशी करना शुरू करते थे कि जनाब ये ठीक है, आप जो बातें कह रहे हैं वो दुरुस्त है, लेकिन हम हिंदुस्तान के साथ एक तजारती मुआहिदा कर रहे हैं। इस साल वहां रवैये बदल चुके हैं, वहां लबो लहजा बदल चुका है। हिंदुस्तान बौखलाकर एक एक मेंबर ऑफ यूरोपियन पार्लियामेंट के पास जा रहा है, लेकिन उनका बयानिया मुस्तरद कर दिया गया है। मेंबर्स ऑफ यूरोपियन पार्लियामेंट ने यह कहा है कि हिंदुस्तान जैसा शफाक और जालिम मुल्क के खिलाफ सफर तिजारत और मार्श की पाबंदियां लगानी चाहिए। ये एक इनकलाब है इबलाग के मैदान में, इस मौके को जाया न कीजिएगा। लेकिन दूसरे साथ में ये कहना चाहता हूं कि हुकूमतें, बड़ी बड़ी ताकतें मोहर पर लब हैं, उनके लब सिले हुए हैं,
मसलहत और मनफियत के जाल में वो फंसे हुए ममालिक बड़े मोहतात से बयान दे रहे हैं। मैं शुक्रिया अदा करता हूं चीन का, तुर्की का, ईरान का, जिन्होंने खुलकर हमारी हिमायत की। लेकिन बाकी अरब ममालिक हूं या मगरब की बड़ी ताकतें हूं, उन्होंने कश्मीरियों का साथ नहीं दिया, उन्होंने पाकिस्तानियों का साथ नहीं दिया। हमारी जो अब सियासी और सिफारती मुहिम है, उसका बुनियादी मकसद यह है कि जो लोग फेंस पे बैठे हैं उन्हें हम अपनी तरफ कैसे लाएं, और जो हमारी मुखालिफत कर रहे हैं या जिन्होंने खामोशी इख्तियार की हुई है उनकी ना को हां में कैसे तब्दील करें। आपको मैं आपके इस प्लेटफॉर्म के जरिए एहतजाज करना चाहता हूं मेलिंडा एंड बिल गेट्स के साथ। मेलिंडा और बिल गेट्स के बारे में आप में से कितने लोगों को पता है कि वो बुचर ऑफ गुजरात एंड ऑक्यूपायर ऑफ कश्मीर नरेंद्र मोदी को एक अवार्ड देने वाले हैं ताकि वो हिंदुस्तान में 500 मिलियन लोगों के लिए टॉयलेट खोले। शर्म आनी चाहिए। हम सब जो है बिल गेट्स का बड़ा एहतराम करते हैं। आप में से सब लोगों ने कितने माइक्रोसॉफ्ट को प्रोग्राम किए होंगे और हम उसको एक बैनुल अक्वामी शख्सियत, एक इंटरनेशनल आइकॉन समझते हैं। लेकिन ये क्या हरकत है कि आप इस तरीके से मुजरिमों को इनामो इकराम से नवाजेंगे? और फिर मैं ये आपको बताऊं, जरा मोहतात होकर हम आगे चलेंगे कि इधर पाकिस्तान के वजीर आजम जनरल असेंबली से 27 तारीख को खिताब फरमाएंगे और उधर 22 सितंबर को नरेंद्र मोदी ह्यूस्टन में 50,000 इंडियन अमेरिकन के मजमे में सदर ट्रंप के साथ मौजूद होगा। और वहां एक और हरकत की जा रही है, नरेंद्र मोदी जो कातिल है, जो नस्ल खुशी का जिम्मेदार है, उसको मार्टिन लूथर किंग और महात्मा गांधी का दर्जा दिया जाएगा। ये बातें मैं आपको क्यों बता रहा हूं, इसलिए कि जो आपके बच्चे हैं, मुझे इस तरफ से कुछ सरगोशियां सुनाई दे रही हैं। ये दुरुस्त है कि जो मैंने बातें की होंगी उसके ऊपर आपका जी चाह रहा होगा कि पैसे तमीज करें, लेकिन मेरी गुफ्तगू खत्म होने के बाद तो मैं ये कह रहा था कि ये मैं आपको इसलिए चीजें बता रहा हूं कि आप शायद समझते हूं कि हम तलबा हैं, हम कुछ भी नहीं कर सकते। मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि आप एक इंकलाब ला सकते हैं। आप मॉडल यूनाइटेड नेशंस करते हैं हर साल, तो अगर अक्वामे मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल खामोश है और पाकिस्तान की दरखास्त के ऊपर जो उसने गैर रस्मी इजलास किया उसके बाद वो कुछ नहीं कर रही, तो यहां एक मॉडल यूनाइटेड नेशंस कीजिए और जो आप करारदाद कश्मीर के सिलसिले में पास करेंगे वो प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को भेजिए और सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस को भेजिए और उन्हें डिप्लोमेटिक अल्फाज में, सिफारती अल्फाज में कहिए शर्म आनी चाहिए। उनको ये कहिए कि ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप मकबूजा कश्मीर में नस्ल कुशी को रोकें। आप उनको कहिए कि चार्टर के मुताबिक ये जिम्मेदारी बनती है कि अगर हिंदुस्तान आजाद कश्मीर के ऊपर हमले की धमकी दे रहा है, पाकिस्तान को कह रहा है कि इसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा, और उसके बाद ये कहते हैं पाकिस्तान के खिलाफ जौहरी हथियार, न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल करेगा, तो उसे बताइए सलामती काउंसिल के प्रेसिडेंट को और सलामती काउंसिल को कि अक्वामे मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप कश्मीरियों के दिफा के लिए आगे बढ़ें और आप इस खत्ते में और सारी दुनिया के अमन और सलामती के लिए ठोस इकदाम करें। आप अपने फराइज से इस तरीके से मुजरिमाना गफलत न बरतें। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जो पाकिस्तानी बाहर मौजूद हैं, जो यूरोप में मौजूद हैं, शुमाली अमरीका में मौजूद हैं। मैं ये आपको बता रहा हूं कि उन्हें आपके पैसों की जरूरत नहीं है, रहनुमाई की जरूरत नहीं है। वो शबाना रोज वहां कोशिश कर रहे हैं और कश्मीर के मसले को उजागर करने के लिए राय आमा हमवार कर रहे हैं।
मैं हिंदुस्तान की सिविल सोसाइटी का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि इतनी कड़ी पाबंदियों के बावजूद हिंदुस्तान की सिविल सोसाइटी खड़ी हो गई। उसमें कई सियासी जमातें हैं, हुकूक इंसान की तंजीमें हैं, उसके अलावा उसमें जो सिविल सोसाइटी के कई अरकान हैं, उन्होंने नरेंद्र मोदी के इस इंतहा पसंदाना इकदाम से इख्तलाफ किया है और उन्होंने कहा कि अगर तुमने ऐसा किया और इसके ऊपर जमे रहे तो हिंदुस्तान का शिराजा बिखर जाएगा। हमें उनके साथ राबते कायम करने चाहिए, एक इंटरफेस होना चाहिए हमारा और हिंदुस्तानी सिविल सोसाइटी के दरमियान। एक चीज ये भी मैं कहना चाहता हूं कि आपने, हमने, खासतौर से ये जो नौजवान हैं यहां, मैं ये कहता हूं कि आप इन तमाम पाबंदियों के बावजूद कश्मीरियों के नौजवानों के साथ राबते कायम करें सोशल मीडिया के जरिए, और सारे के सारे अहद करें कि पाकिस्तान एक मजबूत रियासत के तौर पर दुनिया के नक्शे पे उभरेगा, क्योंकि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने यह धमकी दी है कि 1947 से पहले पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पे मौजूद नहीं था, लेकिन अब जो है 5 से 7 साल की मेहनत के बाद वो दोबारा पाकिस्तान के वजूद को दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। क्या ये आप चैलेंज कबूल करने के लिए तैयार हैं? क्या आप इसका जवाब देने के लिए तैयार हैं? इसका जवाब दीजिए। बड़ी कमजोर आवाज आई है। अब कुछ बेहतर है, ये पाकिस्तान आपका वतन है, इसको मजबूत करना, इसको संभालना, इसका दफा करना ये हर फर्द पर फर्ज है, खासतौर से ये जो नौजवान हैं। आप नौजवानों से मेरी ये अपील है कि कसम खाएं, ये अहद करें कि आज से 20 से 30 साल के बाद जो पाकिस्तान होगा वो दुनिया की सफे अव्वल की अकवाम में होगा, दुनिया की पहली 10 ताकतवर और खुशहाल तरीन कौमों में होगा। एक कसम मैं कश्मीरियों की भी दोहराना चाहता हूं, उन्होंने ये कहा है कि हिंदुस्तान जुल्म कर दे, 9 लाख फौजी उसने मुतायन किए, पूरी फौज ले आए, हम 200 साल से तहरीक की आजादी और कश्मीर के लिए कोशिश कर रहे हैं। कश्मीरियों की ये कसम है कि हम निहत्ते लड़े हैं, लड़ते रहेंगे और अपनी आजादी और हक के खुदरागियत लेकर रहेंगे, और दुनिया की कोई ताकत हमें इस हक से महरूम नहीं कर सकती, ये हक हमसे नहीं छीन सकती। मैं अब कुछ मुख्तसरन आपको पैगाम देना चाहता हूं। एक ये कि मैं आपको, तमाम जो नौजवान यहां मौजूद हैं उनको पाकिस्तान के मेमार जानता हूं, आप मुस्तकबिल के मेमार हैं, और बजाय मुस्तकबिल के हाल के सीबे में गुफ्तगू कीजिए। मैं आपको कश्मीर को आजाद करवाने वाले लोगों में गिनता हूं। ये फैसल साहब ये कह रहे थे कि आपको पता है आपकी तादाद पूरे पाकिस्तान में क्या, अगरचे हमारी आबादी जो है वो 212 मिलियन है, लेकिन 130 मिलियन के करीब जो हैं ऐसे नौजवान लड़के और लड़कियां हैं जो 30 साल से छोटे। आजाद कश्मीर में 27 लाख लोग जो हैं वो 30 साल से छोटे हैं, और मकबूजा कश्मीर में जो है वो तकरीबन आप ये देख लीजिए कि उसका जो 60% है उनकी आबादी है 1 करोड़ और 40 लाख, तो तकरीबन 80 लाख के करीब जो लोग हैं वो नौजवान हैं। ये सारे के सारे नौजवान उठेंगे और एक इंकलाब बर्पा करेंगे। मेरे पैगाम आप सब अहम कीजिए, आज की इस तारीखी और फकीदुल मिसाल इजलास के दौरान, और ये मैं आपको बता दूं, देखिए 5 अगस्त से मैंने कई जो है वो इजलास और कॉन्फ्रेंसेस जो हैं ये कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की हैं। खुदा की कसम इससे ज्यादा अच्छा इजलास इससे पहले नहीं हुआ। जैसे नौजवानों को आपने इकट्ठा किया, जिस तरीके से निहायत इख्तसार के साथ
आपने जो है कश्मीर की आवाज यहां पहुंचा दी, ऐसा पहले नहीं हुआ। मेरे पैगाम है कि आप सब मिलकर आप अहद करें कि हम कश्मीरियों को बचाएंगे, हम कश्मीर को बचाएंगे, हम हिंदुस्तान के मुसलमानों को बचाएंगे। ये जिम्मेदारी भी अब आपके कंधों पर आन पड़ी है। आप पाकिस्तान को बचाएंगे, आप पाकिस्तान की बका के लिए जंग लड़ेंगे, भारत के जुनून और जारियत का मुकाबला करेंगे और दुनिया को एक न्यूक्लियर जंग से बचाएंगे। जैसा कि मैंने ये कहा था कि हिंदुस्तान ने एक तहजीबी जंग शुरू की है, तो मैं उसमें ये कहूंगा कि हम हिंदुस्तान के इन वैशी दरिंदों से दुनिया की तहजीब को आजाद करवाएंगे। एक चीज मैं वाजे करना चाहता हूं, नौजवान पूछते हैं कि जनाब आपने सियासी और सफारती तहरीक तो बहुत कर ली लेकिन आपकी मुहिम कामयाब नहीं हुई, तो मैं उनको ये यकीन दिलाना चाहता हूं कि हम जंग लड़ेंगे। और जैसा कि अफवाज पाकिस्तान ने कहा है कि हम इस जंग में आखिरी गोली, आखिरी सिपाही, आखिरी सांस तक जाएंगे। मैंने भी कहा है, उन नौजवानों को यह हौसला देना चाहता हूं कि हम हर हद, हर सरहद और हर सीमा को पार करेंगे। हिंदुस्तान के लिए और बिपिन रावत के लिए पैगाम है, लेकिन हम हिंदुस्तान की तरह ये दहशत बर्बरियत की जंग नहीं लड़ेंगे। हम इस्लाम के उसूलों के मुताबिक जंग लड़ेंगे, जिहाद फी सबीलिल्लाह, और वो इंसानी उसूलों के ऊपर, उसके मुताबिक ये जंग लड़ी जाएगी। मेरा आखिरी पैगाम ये है कि लोग बाज़ आप में से ये कहते हैं कि जी हम कमजोर हैं, माशी तौर पर कमजोर हैं, हिंदुस्तान बहुत ताकतवर है, और इस तरीके से लोगों के हौसले पस्त करने की कोशिश करते हैं। तो मैंने लोगों से ये कहा है कि 1947 में आपके पास क्या था? ये जो आजाद कश्मीर के लोग हैं, हमारे पास तो असला भी नहीं थी, हम तो डंडों से लड़े हैं, टक डंग बंदूक से लड़े हैं, और उसके बाद जो है सफारती सतह पे हमारे कोई ताल्लुकात भी नहीं थे, लेकिन उस वक्त हमने जंगी फतूहत हासिल की और 1947 से लेकर 1957 तक हमने सलामती काउंसिल से 12 करारदादें मंजूर करवाई। तो आज तो आप दुनिया का एक ताकतवर तरीन मुल्क हैं, क्यों घबराते? उठें, हौसला बांधें, हिंदुस्तान का मुकाबला करें, अपने मुल्क, अपनी सरजमीन, अपने लोगों, अहले जम्मू कश्मीर और अपने निजाम हयात का दिफा करें। मैं सिर्फ इन दो जुमलों के साथ खत्म करता हूं। हां, मैं कश्मीर हूं और तेरे वतन में आएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया खवातीन और हज़रात।